मेरे यूट्यूब चैनल हेल्दी फिट्स में स्वागत है। आज मैं बात करूंगी सूखा खोखी क्यों होते हैं। ये बरसात के समय में हमें सर्दी जुकाम हो जाते हैं और सर्दी जुकाम तो अच्छी होकर हमें सूखा खोखी लगती है। और सूखा खोखी ऐसा होता है कि हमें खोख कर हम हैरान हो जाते हैं। हमारे साथियों दोस्तों मीटिंगों में चाहे लज्जित हो जाते हैं। इससे बचने के लिए और हम कहीं पर गए हैं अपने दोस्तों रिश्तेदारों पर, वहाँ पर हम कुछ बोलने चाहते हैं और हमें बोलने नहीं देते हैं। हम खास कर हमें परेशान हो जाते हैं। इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, ये ड्राई काउथ में ही नहीं, ये रेनी नोज में भी बहुत आराम मिलता है। हमने इसके रेनी नोज और ड्राई काउथ में भी प्रयोग किया है, दोनों में ये बहुत लाभ होता है। इसके प्रयोग से ये हमारे काउथ कोल्ड के लिए बहुत अच्छा होता है। अब हम इसके लिए क्या क्या लेंगे, तो हम इसमें ये 3 पिपला लेंगे, बहुत नहीं लेना पड़ेगा, ये 3 ही लेना पड़ेगा। ये पिपला हमारे शरीर के लिए बहुत लाभदायक होता है। ये हमारे काउथ कोल्ड में बहुत अच्छा करता है। इसके प्रयोग से हमारे इम्यूनिटी बूस्ट होता है और अस्थमा को शिकायत को कम करता है और हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को अच्छा बना देता है। और इतने ही नहीं, इसके प्रयोग से हमें डाइजेशन को अच्छा बनाता है और हमारे गट हेल्थ आंतों की समस्या से भी बचाता है। और हमारे इसके प्रयोग से हमारे वेटलेस होता है और डायबिटीज़ के कम करता है। लीवर फंक्शन भी अच्छा होता है क्योंकि इसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन गुण होता है, जिससे हमारे ये समस्या सबके हल कर देते हैं। और हमारे इसमें हमारे ये रेनी नोज के भी अच्छा बना देता है। जैसे कि हम ले रहे हैं, अब यहाँ पर हम 5 से 7 हम यहाँ ले रहे हैं लौंग, फूल वाले लौंग ले रहे हैं। ये फूल वाले हम लौंग ले रहे हैं। इस लौंग में ये हमारे लिए बहुत अच्छा होता है क्योंकि इसमें भी एकदम बहुत बेनिफिशियल होता है हमारे काउथ कोल्ड के लिए। और इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी और एनाल्जेस्टिक प्रॉपर्टीज और इनोजल एंटीसेप्टिक होता है, जिससे हमारे गले को इरिटेशन को कम करता है। गले में सूजन को नहीं होने देता है, यदि हो रहा है तो उसको भी कम करता है। हमारे गले में कफ जमा है, वो कफ के निकालने में मदद करता है। साथ है इसके ये सूखी खांसी में बहुत असरदार होता है। इसमें इसे हमारे बलगम को निकालने में बहुत मदद करता है क्योंकि ये गर्म तासीर को होता है। हमारे शोर थ्रोट जो हमारे आवाज़ स्पष्ट नहीं निकल रहते हैं उसको भी अच्छा बना देता है और रेस्पिरेटरी सिस्टम को भी अच्छा बनाकर बलगम को ढीला करके बाहर निकालने में मदद करता है और सांस लेने में मदद मिलता है। इसके अलावा हम यहाँ पर ले रहे हैं ये 8 से 10 ये ब्लैक पेपर, मरीच, काला मरीच। ये बलगम मकस को ढीला करके निकालते हैं, बंद नाकों को खोल देते हैं और सांस लेने में मदद करता है। हमारे लंग्स में जमे हुए बलगम के बाहर निकालने में मदद करता है और हमें सांस लेने में अच्छा होता है। चेस्ट को भी, हमारे चेस्ट इन्फेक्शन को भी अच्छा बनाते हैं। और साथ ही हम इस पर ये लौंग मरीच के हम थोड़ा से हम भून लेंगे और ये सब भुने हुए के हम ये सिलबट्टे से हम पीस लेंगे। और हम यहाँ पर लेंगे, इसके लिए हनी लेंगे।
हनी भी हमारे थ्रोट इरिटेशन को कम करता है और ड्राई काउथ से बचाता है। सूखा खोखी हो रही है तो इससे भी बचाता है। मकस के ढीला करके बाहर निकालने में मदद करता है और चेस्ट इन्फेक्शन से भी बचाता है। इसके लिए हम यहाँ पर ये पिपला, लौंग और मरीच के हम यहाँ पर हम चूर्ण बना कर लिए हैं और ये हनी डाल देंगे। ये हनी डालकर इसके हम मिक्स कर लेंगे, अपने हिसाब से लेंगे। इसके हम मिक्स कर लिए हैं और ये हमें खाने के डोज, ये हमें बिहान के खाना खाने से पहले इसके बहुत थोड़ा लेना है, इतना सा लेना है। इतने से लेकर हमें चाट लेना है और इसके खाने के बाद आधे घंटे कुछ नहीं खाना है। शाम पर भी ऐसे ही करना है। खाना खाने से पहले लेकर आधे घंटा के बाद कुछ नहीं खाना है। इससे हमारे सूखा खोखी, घाटी में इरिटेशन, गले में इरिटेशन हो रहे हैं और हमारे सूखा खोखी से जूझ रहे हैं, इससे हमें बहुत आराम मिलेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और कमेंट करें। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दे और ऑल में प्रेस कर दे, जैसे कि हम इस इन्फॉर्मेशन वीडियो बनाएंगे तो सबसे पहले आप लोग देख पाएंगे।